लगभग इन 1000 पक्षियों के झुंड में हम अपने आर्टिफिशियल पक्षी को भेजेंगे, देखते हैं वो इस पर अटैक करते हैं या फिर नहीं। प्लान तो सिंपल है, बस नकली पक्षी बनाने का काम मैंने अपनी कलाकारी और थर्माकोल की मदद से कर दिया। इसकी शेप बिल्कुल परफेक्ट है, बस कलर करते ही शिकारी पक्षी रेडी है। ये खुद से नहीं उड़ पाएगा, इसलिए धागे और ड्रोन की मदद से इसको उड़ाया जाएगा। उड़ने के बाद तो ये बिल्कुल चील की तरह लग रहा था और इसके उड़ने का तरीका भी बहुत मस्त है। बस अब कुछ पक्षियों की झुंड मिल जाए। हमने बहुत सी अलग अलग जगह पर इसको उड़ा कर देखा और फाइनली बस धान के खेत में ही हमें एक कबूतरों का झुंड मिला। जैसे ही हम इस पक्षी को झुंड के बीच में ले गए तो भाई फुल अटैक करना स्टार्ट कर दिया और लगभग 5 मिनट तक सारे कबूतर इसके चारों ओर चक्कर काटते रहे।